राजस्थान में एक कप सिरप ने छोटे बच्चों की जान ले ली। सीकर के 5 साल के नीतीश की मौत हो गई सिर्फ एक डोज लेने के कुछ घंटे बाद। इसी सिरप की वजह से भारतपुर में भी 2 साल का सम्राट मर गया था। सबसे शॉकिंग बात, एक डॉक्टर ने पेरेंट्स को दिखाने के लिए कुल सिरप पिया और 8 घंटे बाद वो भी बीमार पड़ गया। बंसवाड़ा में 8 बच्चे बीमार पड़ गए। मतलब क्लियरली है कि ये सिरप सेफ नहीं है। सरकार ने अब 22 बैचेस बैन कर दिए हैं और मार्केट से लाखों बॉटल्स वापस मंगाई गई है। जयपुर के एसएमएस हॉस्पिटल में ही 8000 से ज्यादा बॉटल्स थी। डॉक्टर्स को ऑर्डर मिला है कि जब तक टेस्ट रिपोर्ट नहीं आती ये सिरप बच्चों को बिल्कुल नहीं दिया जाए। अब सवाल ये है, इतना बड़ा स्टॉक पहले से ही बांट दिया गया था तो और कितनी फैमिलीज खतरे में है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।